बारिश की ठंडी रात थी। सड़क के किनारे एक छोटा सा पप्पी कांप रहा था। उसकी माँ उसे छोड़कर कहीं चली गई थी। भूख और डर से उसकी आंखें भर आईं। तभी एक बूढ़ी दादी वहां से गुजरी। उन्होंने पप्पी को देखा, उसे अपनी गोद में उठाया और अपना शॉल उसे ओढ़ा दिया। घर ले जाकर उन्होंने उसे दूध पिलाया। पहली बार पप्पी को सुकून मिला। कुछ दिनों बाद वही पप्पी दादी की परछाई बन गया। जब दादी बीमार पड़ी, पप्पी उनके पास बैठकर रोता रहा। दादी ठीक हुई तो पप्पी की पूंछ खुशी से हिलने लगी। उस रात से दोनों की जिंदगी बदल गई, क्योंकि प्यार मिल जाए तो अकेलापन खत्म हो जाता है।